तेबे एबेबर बड़ खबर फेब्रुआरी 17 वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिमा क्रिएशंस प्रेजेंट। तेबे पाणीपाग को नहीं कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु एवं आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे फेब्रुआरी 17 वर्षा राज्य रे तापमात्रा वृद्धि सह शीत ओभान हो जाईछि। आगामी किछि दिन पर्यंत राज्य में पाग मुख्यतः सुखिला रहिबो। तेबे आसंता फेब्रुआरी 17 तारिख बेलकु पागरे परिवर्तन घटी किछि जिल्ला रे कालबैशाखी वर्षा सह वज्रपातर संभावना रहितवा पाणीपाग विभाग सूचना दैछि। भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार 17 तारिख सकाळ ठारू 18 तारिख सकाळ मध्यरे राज्यर रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल और कलाहांडी जिले में कालबैशाखी और वज्रपातर संभावना रही। एथिपाई संपूर्ण जिलागुड़ी को येलो वार्निंग जारी कर यह व्यतीत गजपति, गंजाम, अनुगोल, केन्दुझर, मयूरभंज, जाजपुर, बालेश्वर, भद्रक जिलार गोटे दुईटी स्थान में स्वल्परू मध्यम धरण वर्षा हेबार संभावना रही। तो जहाँकि बर्तमान सबुठारु बड़ खबर आसंता 17 तारिख में कालबैशाखी वर्षा सह वज्रपातर आशंका। सतर्क रुहतु एवं सावधान रुहतु। तेबे आपण जिले में बर्तमान पाणीपागर स्थिति कौ भली रही आमको निहाती छोट कमेंट माध्यम जनातु। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट निश्चित करंतु एवं आगामी अपडेट पाई हमर चैनल को पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनथिले निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु।